हूँ दोबारा से अपने मिकी की वीडियो लेकर दोबारा से इस चैनल पे। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब अच्छे होंगे। और जैसे कि आज आप देख सकते हैं कि आज थोड़ा सा मौसम बहुत अच्छा हो रहा है और हमारा मिकी जो है वो ड्रिजलिंग एंजॉय कर रहा है। बहुत लाइट रेन है लेकिन मौसम बहुत अच्छा है। और मिकी की वीडियो को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। एंड एज यू कैन सी द वेदर इज़ सो ऑसम। हाँ, बारिश होने वाली है। अभी बहुत लाइट रेन है लेकिन बारिश थोड़ी देर में शुरू हो जाएगी। तो मिकी वही देख रहा है बार बार और सुबह से चिल्ला रहा था कि मुझे बाहर निकालो। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि मेरा जो पैरोट है उसका नाम मिकी है और ये 1 साल का है। मैं आपको बता दूँ जिन लोगों को नहीं पता, ये 1 साल का है और इसका नाम मिकी है। इसको मैंने लिया था जुलाई 2021 में, 12 जुलाई 2021 में। और अब ये काफ़ी बड़ा हो गया और इसी रिंग भी आने वाला है लेकिन उसमें भी टाइम है। तो ये जब 1-1.5 साल का हो जाएगा तब इसके सारे फेदर्स न्यू ग्रो हो जाएंगे। अभी ये मॉडलिंग पीरियड से गुजर रहा है। अगर आपको नहीं पता मॉडलिंग पीरियड क्या है तो वो आप इसके मिकी के फेस पे देख सकते हैं कि नए नए फेदर्स ग्रो हो रहे हैं जो कि बाद में जाके अच्छे हो जाएंगे। और इसका कलर भी, इसकी जो डिसकलरेशन है वो भी दूर हो जाएगी क्योंकि ये अभी बच्चा है तो इसलिए इसकी मॉडलिंग पीरियड हो रही है। मोस्टली जो है ये प्रोसेस 6 से 7 महीने या 1 साल तक चलता है और उसके बाद जाकर पैरोट जो है बिल्कुल एडल्ट पीरियड में आ जाता है, यानी बड़ा हो जाता है। और उसके बाद वो ज़्यादा जल्दी बोलना सीखता है और सारे वर्ड्स ज़्यादा जल्दी पिक करता है। वैसे तो छोटे पैरोट्स भी बहुत जल्दी सीख जाते हैं लेकिन बड़ा जो पैरोट होता है उसकी ऑब्जर्विंग पावर तेज़ हो जाती है और वो ज़्यादा इंटेलिजेंट भी हो जाता है। तो ये था मेरे पैरोट का छोटा सा इंट्रोडक्शन। मैं आपसे मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय बाय।